नमस्कार दोस्तों। यदि हमारे पास ऐसा कोई पेशेंट आता है या ऐसा कोई पेशेंट है या ऐसा कोई बंदा है जो जिसे खांसी है, लेकिन जैसे ही वो सोता है, जैसे ही वो बिस्तर में सोता है, उसकी खांसी बढ़ जाती है। मतलब सोते ही साथ खांसी लगातार बढ़ने लगती है, खांसी अब बहुत अधिक होने लगती है। ऐसी कंडीशन के लिए सोते ही साथ खांसी का बढ़ जाना या सोते ही साथ खांसी का आ जाना, लगातार खांसी बने रहना, सोने में प्रॉब्लम होना, मेडिसिन है एरेलिया रेसिमोसा, जिसकी 30 पावर 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम आप लगातार लेते हैं तो जो सोने के दौरान जैसे ही आप बिस्तर में सोते हैं और जो आपको खांसी आ रही है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो सकती है। नमस्कार दोस्तों।